मौसम एक तरह से इस तरह से आ गया है। 6 अक्टूबर को मौसम जो है इस तरह से था कि अभी हम गर्मी में हैं, जैसे ही हम 7 अक्टूबर में आए हैं तो ऐसे लग रहा है नवंबर या दिसंबर में हम डायरेक्ट आ गए हैं। और सर्दी जो है थोड़ी सी जल्दी आ गई है। हमारे एसी उस तरह से ही चल रहे थे, फ्रिज से ठंडा पानी पीना, मशरूबात का इस्तेमाल करना, उससे हमने बिल्कुल भी परहेज़ करना नहीं शुरू किया था। तो अब जो है सब बीमार है, नज़ला ज़ुकाम हर घर में मौजूद है, बुखार, ये सब चीज़ें, इनसे हम कैसे काबू पा सकते हैं? और इस पर सोने पर सुहागा कुछ इस तरह से है, स्मोक की भी आमद है, उसके लिए भी हम अपना इम्यून सिस्टम जो है कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, इन मौसमी जो अलामात हैं इनसे कैसे बच सकते हैं बग़ैर अद्वियात खाए। हमें ज्वाइन किया है जनाब हकीम अताउर रहमान सिद्दीकी साहब ने, जो कि ख़ानदानी हकीम हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में आने के लिए। और सर जैसे कि आपको पता है कि एकदम से सर्दी इस तरह से आई है, सबके एसी पंखे सब कुछ बंद हो गया है। जी। और बीमारी जो है वो थोड़ी सी आना शुरू हो गया हर घर में, नज़ला ज़ुकाम ये सब चीज़ें। तो हमारा इम्यून सिस्टम स्लो है या सर्दी ज़्यादा आ गई है, जैसे ही मौसम बदलता है बीमारी फौरी तौर पर हमें घेर लेती है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली देखें, गर्मी से सर्दी और सर्दी से गर्मी का जो क्लाइमेटिक जो चेंजिंग है, इसके अंदर हमें पहले वक्तों में 1 माह मिल जाता था और ग्रेजुअली जो है ना कन्वर्ट होता था सिस्टम। लेकिन आई डोंट नो कि ग्लोबल चेंजिंग है या कोई इन्वायरमेंटल कोई मामलात ऐसे हो चुके हैं कि अब जैसे अभी पिछले हफ्ते ऐसी ख़तरनाक धूपें थी कि जो जुलाई और जून की धूपें भी नहीं थी। हाँ। और अब बाकी इतनी ठंड है कि आप पंखे में भी जो है ना, आप हल्का पंखा भी चलाना जो है ना वो मुश्किल हो रहा है कि भाई ये क्या चक्कर है। टैंकी का पानी बहुत ठंडा है। एब्सोल्युटली। तो इसके अंदर फिल फॉर लोगों को चाहिए कि अपनी खुराक के अंदर कहवा जात का इस्तेमाल बढ़ा दें। ओके। अपने जो लिबास है उसके अंदर बिलखसूस दिन की निस्बत रात को अंदर एक मोटी बनियान वो पहनना शुरू कर दें, या जो मोटर बाइक पे सफ़र करते हैं उनके लिए तो है कि वो जैकेट का इस्तेमाल लाजमी करें। बस हमारे यहाँ लोग इस ठंड को एंजॉय भी करते हैं कि चूँकि एकदम गर्मी इतनी पड़ती है तो कहते हैं लोग ठंड पड़ गई, तो वो जो ठंड पड़ती है वो ऐसी पड़ती है कि फिर आपको बीमारी में भी मुब्तला कर देती है। तो उसमें फिर आप शहद का इस्तेमाल, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो करेंगे। इसके अंदर फिर आप अपनी, पर मेन चीज़ तो लिबास का है कि आप अपने लिबास को मौसम की मुनासबत और उसकी नज़ाकत के मुताबिक जब आप करेंगे तो इन चीज़ों से आप बचेंगे। और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने की जितनी चीज़ें हैं वो पैरामीटर्स आप इस्तेमाल करेंगे ताकि आप क्लाइमेटिक चेंजिंग्स के जो मुज़र असरात हैं इनसे बच सकें। अच्छा, अगर हम स्मोक की बात करते हैं तो उससे हर कोई मुतासर होता है, चाहे मोज़े बीमारी में लोग हैं, चाहे ब्लड प्रेशर के, दिल के आर्जे में मुब्तला हैं, या जिनको सांस का मसला है, उनके साथ ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उनका इम्यून सिस्टम वीक होता है। कहा जाता है कि घर रहा जाए तो बेहतर है। घर रह के वो अपने आप को कैसे बेहतर रख सकते हैं? जी देखिए, स्मोग एक ऐसा ख़तरनाक मर्ज़ है, ये मुख्तलिफ नाइट्रोजन ऑक्साइड या मुख्तलिफ गैसेज या जो हमारी फ़ज़ा के अंदर रद्दी मादे हैं, जब वो इकट्ठे हो जाते हैं तो वो बजाय ऊपर की तरफ ट्रैवल करने के वो ज़मीन की तरफ ट्रैवल करते हैं और हमारे लिए इतने ख़तरनाक हैं कि जो सांस का मरीज़ है उसके लिए तो दूर की बात, एक आम पेशेंट, आम जो बंदा है, मिसाल के तौर पे बच्चे और बूढ़े, इनको ज़्यादा मुतासर करती है। अच्छा, आपका ये सवाल है कि घर में हम कैसे बचें? देखिए, घर के अंदर स्मोक जिन दिनों इफ़ेक्ट करती है उन दिनों आपने अपनी आंखों में छींटे ज़्यादा डालनी है, क्योंकि इसका अटैक आंखों पे होता है, जलन करती है, होती है एक तरह से, रेडनेस। मुंह बार बार आपने धोना है, यानी आप मुंह धोने का मामला यही है कि आप 5 वक्त जब वजू करते हैं तो वजू के दरमियान में भी अपनी आंखों को छींटे दे सकते हैं आप। ठीक है। नंबर 1। नंबर 2, घर के अंदर भी अगर आप सहन में हैं या आप अपने टेरेस में हैं या आप बाहर दरवाज़ा खोलने जा रहे हैं तो आप मास्क का यूज़ करें। यानी ये नहीं कि आपने बाहर जाना है तो मास्क पहनना है, घर के अंदर भी आप मास्क पहन के बैठ सकते हैं, क्योंकि स्मोक ऐसी ख़तरनाक चीज़ है जो आपके घरों के अंदर भी आप बैठे होते हैं तो आंखों में बर्निंग होती है। नंबर 3, घरों के अंदर आप बिल्कुल आइसक्रीम, ठंडा पानी और लस्सी वगैरह और चावल, इसका इस्तेमाल आपको फिल फॉर स्मोक के दिनों में भी, और चावल भी एब्सोल्युटली। चावल किस रीज़न की वजह से? चावल बेसिकली ये बादी भी होते हैं और ये हमारे लंग्स और फेफड़ों के अंदर जो है ना रेशा बलगम भी पैदा करते हैं। हम इस नुक्ता नज़र से कहते हैं कि जो चीज़ें रतूबात बनाती हैं, जब लेस बनेगी और उसके ऊपर स्मोक जमेगी तो वहाँ पे फिर वो उस लेस के साथ ट्रैवल करके भी बैक्टीरियाज, वायरसेस जो हैं वो लंग्स के टिश्यूज़ को मुतासिर करते हैं। तो हमने उन तमाम चीज़ों से एहतियात करनी है कि जो उसका सबब हो, अमूमी सबब हो या खसूसी सबब हो। और इसके अलावा हमारे पास बेहतरीन चीज़ शहद है, और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो शख्स महीने में 3 दिन सुबह नहार मुँह शहद चाट लेगा वो पूरा महीना मूजी मराज से बचेगा। मूजी मराज क्या है? मूजी मराज यही है
स्मोक, डेंगू। तो एक तो ये है कि डेली बेस पे आप शहद पानी में डाल के पी लें या आप वैसे चाट लें, और दूसरा अपने खानों के अंदर जो है वो चाय या कॉफ़ी की जगह आप कहवों का इस्तेमाल कर लें। मिसाल के तौर पे घरों के अंदर पुदीना है, अदरक है और दालचीनी है, लौंग है, इसका कहवा बना के जो है ना तमाम लोग दिन में 2 बार पिएँ, सुबह भी पिएँ और शाम भी पिएँ। और तीसरी सबसे अहम चीज़ स्मोक के अंदर जो बहुत इफ़ेक्टिव है, आप स्मोक के दिनों में अपने घर में गुड़ ला के रख लें। गुड़ और आप यकीन करें ओनली जो गुड़ है वो ट्रीटमेंट है स्मोक का। गुड़ आप देखें पहले वक्तों में लोग जब बाहर से काम करके आते तो घर उनको थोड़ा सा गुड़ खिलाया जाता था कि वो जो गर्दों गुबार आपके ट्रैक किया और आपके ये शॉर्ट गले के अंदर और फेफड़ों के अंदर जाने वाला खर्चा है वो गुड़ उसको अच्छा, गुड़ भी एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, एंटीबायोटिक होता है, और गुड़ के अंदर अल्लाह ने ऐसी तस्वीर रखी होती है कि जो आपके निज़ाम को भी बेहतर करता है, हाजमा भी ठीक करता है और जितने बैक्टीरिया और गले को ठीक करता है। ओके, तो इसमें पुराना गुड़ जो है वो ज़्यादा मौसर या फ़ायदेमंद होता है? देखें पुराना गुड़ का इतना कोई अमल दखल नहीं है, लेकिन रंग कार्ड से पाक अगर होगा तो वो डेफिनेटली आपको फ़ायदा देगा। हमारे यहाँ चूँकि कुछ ऐसे केमिकल डाल के गुड़ बनाया जाता है जो कि बजाय फ़ायदा देने को उल्टा नुकसान देता है, लेकिन जो पुराने तरीके से और जो गांव देहातों में आज भी वो गुड़ बन रहा है, फ्रेश जो होता है ना, मूंगफली उसमें डाली जाती है, वो तो देखिए आप उसमें ड्राई फ्रूट डाल लें, नट्स डाल लें, कुछ भी डाल लें, तो वो एक उसकी अपनी एक टेस्ट डेवलप होता है। लेकिन सादा गुड़ भी बेहतरीन जो है ना आपके गले के लिए और स्मोक के दिनों में आपके लिए नेमत खुदाबंदी। सही हो गया। अच्छा, आपने हमें ही सिखाया है, मैंने आपसे एक बात सीखी है, वो ये है कि जो रोज़ वाटर है उसका आंखों में इस्तेमाल नहीं करना। जी जी। नहीं तो ये जैसे ही स्मोक शुरू होती थी ना, मैं घर में रोज़ वाटर लेकर वो आंखों पे उसका स्प्रे करती थी। तो एक बार फिर से जो है मुझे लगता है क्वेश्चन बता देना चाहिए कि रोज़ वाटर आंखों में क्यों इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे ही जलन होती है हम रोज़ वाटर का आंखों में स्प्रे करना शुरू कर देते हैं। जी बिल्कुल। हाँ, अक्सर हमारे यहाँ पुराना एक चीज़ चली आ रही थी कि जी बल्कि मैं ये कहूँगा कुछ दकियानुसी अंदाज है कि जी हम लोग लकीर के फ़कीर हैं, सुनी सुनाई बातों पे बहुत अमल करते हैं, और बिलखसूस आजकल आपको पता है इंटरनेट पे कोई चीज़ आ जाए तो हम समझते हैं कि पता नहीं वो कितनी ऑथेंटिक होगी। बिल्कुल। दर हकीकत जब रिसर्च की जाती है या जब आप पेशेंट्स के ऊपर किसी चीज़ को अप्लाई करते हैं, उसके माँ बाद असरात आते हैं, तो वहाँ आपको ग्राउंड रियलिटी मिलती है कि इस चीज़ का इफ़ेक्ट किया और उसकी एफिकेसी क्या है। तो अर्के गुलाब के अंदर नेचुरली तौर पर जाला बनता है, और जब आप इसका इस्तेमाल इन्फेक्शन की हालत में करते हैं तो इन्फेक्शन कम होने के बजाय एग्रीवेट होती है। शहद के बारे में है कि अगर आप खाली शहद आंख में डाल लें वो फ़ायदेमंद चीज़ है, लेकिन आंखें ख़राब तो नहीं होती? नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा, अर्के गुलाब से आपका मोतिया आने का खदशा है। अर्के गुलाब का इस्तेमाल घरों के अंदर आप खुद का, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि आंखों का कानों का ऐसा मामला है जिसके अंदर आपने सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी, बहुत नाजुक मामला है। यानी कानों के अंदर आपको पता ही नहीं है कि अंदर किस नोयत की बीमारी है, तो आप अपने टोटकों को आजमा रहे हैं तो वो चीज़ एग्रीवेट हो जाए। अगर जख्म होगा और लहसुन या कोई गर्म चीज़ का इस्तेमाल आप करेंगे तो जख्म तो पक जाएगा, मजीद वहाँ पस बन जाएगी, तो वो तो फिर एक बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में आप चले जाएंगे। इसी तरह आंखों का मामला ऐसा नाजुक है, इसके अंदर आप आई स्पेशलिस्ट के पास जाए जो उस दौर के उस बीमारी की नोयत के मुताबिक अगर एंटी बैक्टीरियल की ज़रूरत है तो वो देगा, एंटीवायरल को ज़रूरत है तो वो देगा, या एंटीसेप्टिक की ज़रूरत है तो वो देगा। अच्छा, हम देखते हैं अभी जो सब जो है स्मोक का सीज़न आ रहे हैं तो आंखों में इरिटेशन तो ऑब्वियसली रहती है, तो हमें होता है किसी तरह से ठंडक पहुंचे आंखों को, तो उसका कोई अल्टरनेट है जो हम यूज़ कर सकते हैं, या सिर्फ पानी ही ठंडा करके हमें वो आंखों पे चींटे जो है वो करने चाहिए? हाँ, देखिए 2 चीज़ें हैं। अगर आपको एक तो ये कि बर्फ़ के छोटे छोटे पीस को आप मलमल के कपड़े में उसकी पोटली बना के वो आंखों के ऊपर रख सकते हैं। सेक करें उसका। दूसरे नंबर पे आप खीरे के छोटे छोटे पीस करके फ्रिज में रख लें, और आप कभी उसको आजमाएं कि आप आंखें बंद करके उसके दोनों आंखों पे आप उसके पीस रखेंगे ना, आपको एक फरहत मिलेगी, आपकी आंखों को एक सुकून मिलेगा। देखिए आंखें भी थकती हैं हाँ। मुसलसल, और आंखें एक आम रूटीन में जागने से या वर्क करने से ज़्यादा जब आप मोबाइल देखते हैं ना, तो वो 24 घंटे की मेहनत एक तरफ, 24 घंटे का वर्क गुजारना और 1 घंटा मोबाइल देखना एक तरफ, तो जब आप मोबाइल देखते हैं स्क्रीन टाइम हमारा बढ़ चुका है तो हमारी आंखें भी थक जाती हैं। तो हमारी बॉडी का जो भी ऑर्गन थकेगा उसकी एक अपनी एक्सरसाइज है। तो आंखों को
टकोर देना, ठंडी चीज़ों से सुकून देना आंखों की तकवीत का भी बायस है, आंखों को फ़र्ज भी मिलती है और आंखों की बिनाई भी से बेहतर होती है। सही हो गया। आपके पास जो है किस तरह के मरीज़ आते हैं स्मोक के दिनों में? अगर हम देखते हैं जिनको सांस का मसला है, आप उनको क्या एडवाइस करते हैं? जिनको अक्सर साइनसिस का या फिर फेफड़ों का इशू रहता है, तो उनको ये चीज़ ज़्यादा एलिवेट करती है? देखिए, हमारे पास जब स्मोक का इशू होता है तो सबसे ज़्यादा ब्रोंकाइटिस के पेशेंट आते हैं। और दूसरा वो पेशेंट जो क्रॉनिक एस्थमा में ऑलरेडी मुब्तला होते हैं, तो वो एस्थमा उनका बहुत बिगड़ जाता है, जिनसे उनको सफोकेशन होती है। दूसरा जो दिल के पेशेंट हैं, उनमें भी हार्ट फ्लैशेस और घबराहट और सफोकेशन के मामला आते हैं। और तीसरा, और इनमें भी जो ज़्यादातर हैं वो मासूम बच्चे 10-12 साल से नीचे जितने भी हैं, और 60 साल से ऊपर के जो बुजुर्ग हैं, चाहे मर्द हैं चाहे ख़वातीन हैं, ज़्यादातर स्मोक से वो लोग मुतासिर होते हैं। तो मेरा उन लोगों के लिए बस यही पैगाम है कि वो फौरी तौर पे स्मोक के दिनों में एक तो जो घरेलू एहतियात आपने करनी है। अगर जो लोग सिगरेट पीते हैं तो सिगरेट पीने वाले के लिए स्मोक ऐसे ही है जैसे वो जहर इस्तेमाल, मज़ीद डबल जहर उसका इस्तेमाल हो रहा है कि एक इन्वायरमेंटली तौर पे भी उसमें धुआं जा रहा है और दूसरा वो खुद भी धुआं इनहेल कर रहा है, तो इसका मतलब वो अपने फेफड़ों को डैमेज कर रहा है। और आपको एक चीज़ मैं इस प्रोग्राम के तवज्जुह से बता दूं कि पूरी बॉडी के ऑर्गन अल्लाह पाक ने हमारे लिए नेमत बनाए हैं, लेकिन जो फेफड़े हैं, लंग्स हैं, वो हमारी ज़िंदगी है। जिन ममालिक के अंदर लंग्स की एबिलिटी स्ट्रॉन्ग है, उनकी उम्रें भी दराज होती हैं। जैसे कि जापान में देख लिया जाए, वहाँ पे है ही नहीं पोल्यूशन उस तरह से। एब्सोल्युटली। और जिन ममालिक में पोल्यूशन ज़्यादा है, मिसाल के तौर पे हम रीज़न क्या बताएं उन असबाब में, जैसे गाड़ियों का धुआं है, हमारी सनतें हैं, हाँ। इनका जो केमिकल कोलैबोरेशन है आपस में केमिकल्स की, इसी तरह बारिशों की कमी होती है, या जब यानी ये तमाम ऐसे मामलात जब हो रहे हैं, तो ये तो गवर्नमेंट सतह पे इसको अल्हम्दुलिल्लाह इस पर कोशिश भी की जा रही है, लेकिन बहैसियत इंसान हमें अपने तौर पे भी इसकी प्रिकॉशन करनी है कि अगर हमारी गाड़ियाँ हम तेज़ चला रहे हैं तो उनको स्लो चलाएं, और हम जो है ना लाइटें अपनी जो है ना रात के टाइम कम यूज़ करें, और अपने जो धुआं वाली चीज़ें हैं और बलखसूस जो भट्टे हैं उनको चाहिए कि मखसूस टाइम में वो अपनी, जाहिर बात है ज़िंदगी गुजारने के लिए ईंटों की भी बड़ी ज़रूरत है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि गवर्नमेंट को इक़दाम करना चाहिए कि भट्टे वहाँ लगने चाहिए जो दरिया के करीब हों। भट्टे वहाँ लगने चाहिए जो हमारे मसलन जहाँ पानी करीब हो, तो वहाँ पे उसका जो रिएक्शन है वो कंपैरेटिवली शहर के अंदर उसमें कम होगा। इसी तरह जो फसलें हैं, मिसाल के तौर पे जब हमारी फसलों की जो बाकियात है, जब उसको जलाया जाता है तो वो एक बहुत ख़तरनाक धुआं पैदा होता है। और वहाँ यानी कि स्मोग तो एक धुआं है, और फॉग जब उस मौसम के अंदर आती है और फिर मुख्तलिफ गैसेस मिलती हैं, तो ऐसा केमिकल रिएक्शन पैदा होता है कि जो हमारी ज़िंदगी को बिल्कुल उजाड़ कर देता है। अच्छा, हम देखते हैं नज़ला ज़ुकाम के, अगर हम उसके बारे में बात करें तो कहा जाता है नज़ला या ज़ुकाम जो है वो 3 दिन तक इसकी कोई मेडिसिन वगैरह जो है वो नहीं लेने चाहिए एलोपैथिक, इसको ट्रीट करना चाहिए गर्म अशिया के साथ। तो ये मिथ है या फैक्ट है? नहीं, बिल्कुल ठीक है। नज़ला ज़ुकाम देखें, एक रूटीन में अगर किसी को रहता है तो वो तो ट्रीटमेंट ले सकता है, लेकिन एक बंदे को 2-4 माह 6 माह बाद या साल में एक आध बार होता है, तो वो 3 दिन तो मिनिमम वो कोई दवाई ना ले, वो बहने दे। क्योंकि देखें, नज़ले का बहना ये एक ऐसी अलामत है जो आपको फालिज से, ब्रेन एमरी से और ब्रेन आपके जो मल्टीपल स्क्लेरोसिस के ब्रेन के इश्यूज हैं उससे बचाता है। यानी हमारे यहाँ अगर एक रतूबत ऐसी है जो गंदी रतूबत जायद बन चुकी है अपने ऑर्गन में, उसका तनकिया होना उस बॉडी के लिए उस बीमारी से पाक साफ करने के लिए ज़रूरी है, तो उसको तनकिया 3 दिन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसी तरह पेशिश के मामले में अक्सर लोगों को मोशन लगते हैं, पेट खराब होता है, तो वो भी जो है ना एकदम उसको रोकते हैं मुख्तलिफ चीज़ों से, वो भी बहुत खतरनाक चीज़ है। तो ये जो आपके अंदर इन्फेक्शन है, बैक्टीरिया है, वायरस है, कोई चला गया, उसको डायरिया के ज़रिए 2, 4, 5, 7 मोशन के साथ अगर वो निकल जाएगा तो उसके बाद आप कोई रेमेडी लेंगे तो वो आप ज़्यादा बेहतर होगा। वरना आपके अगर आप उसको रोक तो लेंगे मोशन आपका, लेकिन आपके पेट के अंदर इन्फेक्शन, क्रैम्प्स या कोई सीवियर बीमारी पैदा होने का खर्चा होता है। अभी जिन लोगों को लग रहा है जैसे ही मौसम चेंज हुआ है, सबको लग रहा है कि हमारे अंदर बुखार है, जिस्म दर्द हो रहा है, ये सब चीज़ें हो रही है, ज़्यादा सर्दी लग रही है, इस तरह से वो कैसे ट्रीट कर सकते हैं? ये इम्यूनिटी की कमी है? जी, मैंने अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ तकरीबन 70% लोगों का इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो चुका है, और जितनी बीमारियों के हम मामलात इस टाइम पिछले 10-15 सालों में पाकिस्तान के अंदर सुन चुके हैं, देख चुके हैं, और अपने ख़ानदान के अफराद को उन बीमारियों में मुब्तला दे चुके हैं, तो हर बंदा मेंटल हेल्थ और फिज़िकल हेल्थ उसकी जो है ना मुतासिर हो चुकी है। तो इम्यून सिस्टम को बेहतर करने के लिए अल्लाह पाक ने जो कुदरती चीज़ें
जो नबी मेहरबान ने भी हमें उनकी गवाही दी है और उनसे रेफरेंस मिलते हैं, जिसमें खजूर का बड़ा अहम जिक्र है। तो जब आप अपनी क़ुव्वत मुदाफ़िअत किसी भी बीमारी के वजह से बढ़ाना चाहते हैं तो खजूर, बच्चे बूढ़े जवान तमाम लोग 3 खजूर सुबह 3 खजूर शाम इस्तेमाल करें। इसी तरह शहद का इस्तेमाल मैंने बताया, इंजीर बेहतरीन चीज़ है, रोगन ज़ैतून अल्लाह की ऐसी नेमत है जो इम्यून सिस्टम को इन्हांस करता है और आपकी मुख्तलिफ बीमारियों के अंदर जो रेजिस्टेंस पावर आपकी ख़राब हो जाती है, जिस पे आपके अंदर के जो सेल्स हैं वो जैसे ऑटो इम्यून डिजीज़ वाले मसाइल हैं, उसमें भी रोगन ज़ैतून काम करता है। इसी तरह रोगन बादाम है, या ना भी बादाम रोगन बच्चे पिएँ तो बादाम किशमिश, ये दोनों चीज़ों का इस्तेमाल क़ुव्वत मुदाफ़िअत को बढ़ाता है। इसी तरह जौ का दलिया, जिसको हम तलबीना की शक्ल में कहते हैं। तलबीना क्या है? 3 चीज़ें हैं, जौ, दूध और शहद। जौ का दलिया, दूध और शहद। और आप यकीन करें, इसको आप जब कभी हफ्ते में 1-2 दिन इंसान ले तो उसका इतना ज़बरदस्त जायका है, इतनी डिलीशियस डिश है कि आप जब वो जौ का दलिया खाएंगे तो आपको एक फ़र्क मिलेगी। और जौ का दलिया जब आप खाते हैं तो आपको ब्लोटिंग नहीं होगी। अमूमन गंदम का दलिया खाने से ब्लोटिंग होती है, लेकिन जौ का दलिया, जो वेट लूज करना चाहते हैं वो जौ का दलिया दूध में पकाएं या पानी में? ना दूध में भी पका सकते हैं। देखें, दूध वजन नहीं बढ़ाता, दूध जुज़े बदन, एक दूध जब उसके साथ मिल के पकाई होती है तो वो दूध जुज़े बदन बनता है। तो दूध से वजन नहीं बढ़ता। अक्सर लोग कहते हैं ना दूध पीने से वजन बढ़ता है, ऐसा नहीं है। तो जौ का दलिया दूध में बना के उसमें आप शहद डाल लें, छोटे छोटे पीस खजूर के डाल लें, कुछ नट्स डाल लें। अगर आप एनर्जी बूस्टर लेना बनाना चाहते हैं, उसको मज़ीद बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आप एज अ टॉनिक वो यूज़ कर सकते हैं। और मैं ये कहता हूँ कि नाश्ता आप जो भी करें, लेकिन एक प्री ब्रेकफास्ट उससे पहले जौ के दलिए का होना चाहिए, जो एनर्जी बूस्टर हो, इम्यूनिटी को एनहांस करता है और क़ुव्वत मुदाफ़िअत बेहतर करता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लास्ट में कोई पैगाम देना चाहेंगे? बस पैगाम यही है कि अब हम मरीज़ों को देख देख के हम खुद भी परेशान होते हैं और बीमार होते जा रहे हैं। कि इतनी बीमारियां जो है पैदा हो रही हैं। उसके अंदर बच्चों से इल्तमास है कि माँ बाप थक चुके हैं उनको कह कह के कि आप जो है ना नाकिस चीज़ों से बचें, हाइजेनिक चीज़ों की तरफ आएँ। तो मैं बच्चों को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि बच्चों, आप हमारे माशरे का वो सितारा है कि आपकी सेहत अच्छी होगी तो यकीनन हमारा पाकिस्तान, हमारा मुल्क और हमारा माशरा तरक्की करेगा, क्योंकि आपके दम से ही बहारें हैं और आप ही हमारे मुस्तकबिल की रौनकें हैं। बिल्कुल इस तरह से। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए। और इसी के साथ मैं भी यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ, अपनी सेहत का बहुत सारा ख्याल रखें, इम्यूनिटी सिस्टम का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि जैसे ही मौसम चेंज होता है बीमारियाँ हमें घेर लेती हैं। वो इस वजह से कि हमारा मुदाफ़ती निज़ाम जो है इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता। तो खाने पीने में बहुत सारी एहतियात की जाए।